नमस्कार साथियों, बब्बर टेक्निकल चैनल पर आपका स्वागत है। अब देखिए, आज हमारे साथ है आहूजा का SSA 10,000 मॉडल, जो कि 1000 वाट का है। बहुत समय बाद वीडियो बनाया जा रहा है, कुछ व्यस्तता के वजह से नहीं बना पा रहा था। तो देखिए, इसके अंदर डबल फॉल्ट था, तो एक फॉल्ट तो वीडियो लंबी नहीं हो जाए इस वजह से मैंने रिपेयर कर चुका हूँ। तो उसमें क्या था कि पावर नहीं आ रहा था, जो फ्रंट पावर जो दिखता है यहाँ पर वो नहीं आ रहा था। तो उसका जो रीज़न था वो ये था, ये देखिए इस जगह पे इस बोर्ड को जो सप्लाई आ रही है हमारी वो इससे आ रही है, ठीक है, इसको ऑपरेट करने के लिए। तो इसके ऊपर जो ये रेजिस्टेंस दिख रहा है, ये हमारा रेजिस्टेंस ख़राब हो चुका था, तो इसको मैंने रिप्लेस किया। ये मेरे पास नया नहीं था, मैंने पुराना में से निकाल के ये लगाया है। तो इसके बाद देखिए, सप्लाई तो हमारी आ गई है। ऑन कर रहा हूँ, ये देखिए, तो एक्टिव मोड में आ गया है। अब इसमें देखिए प्लेयर मैंने जोड़ रखा है इसमें। अब इसमें क्या हो रहा है, प्रॉब्लम, एक प्रॉब्लम और ये हो गई है कि इसमें किसी तरह का वॉल्यूम नहीं आ रहा है, ठीक है। जैसे कि मैंने ऑक्स 2 पे लगा हुआ है, स्पीकर भी कनेक्ट है, लेकिन वॉल्यूम नहीं आ रहा है। ना वॉल्यूम आ रहा है, ना ये LED का स्टेटस आ रहा है, कुछ भी लेवल भी नहीं बता रहा है। तो देखिए, इसमें देख लेते हैं हम क्या क्या चेक करना ज़रूरी है, इसके लिए उनको चेक कर लेते हैं। तो वैसे तो ये प्रॉब्लम सप्लाई नहीं आना और इसकी वजह से भी होती है, लेकिन ये तो अभी सॉल्व हो गया है। देखिए अब आगे क्या प्रॉब्लम है। तो 99% इस केस में प्रॉब्लम होती है ड्राइवर बोर्ड की। तो आइए ड्राइवर बोर्ड को हम खोल लेते हैं और जो भी ज़रूरी सप्लाईज हैं वो हम चेक कर लेते हैं। देखिए, ये बोर्ड हमने आउट कर लिया है। तो इसके ऊपर हम जो वोल्टेजेस हैं अभी, जो हमारा ऑडियो नहीं बन रहा है, उसकी क्या वजह है उस जानने के लिए जो वोल्ट ज़रूरी है वो हम मेज़र कर लेंगे। ग्राउंड इसका हम ले लेते हैं। जो ग्राउंड के लिए यहाँ पे देखिए ये लगा हुआ है, ये जो सब जगह एक साथ ग्राउंड जो हमारे इस जगह पे लगे हुए होते हैं, ये इस जगह पे, तो यहाँ से हम ग्राउंड ले लेते हैं। तो देखिए ये तो ऑन है। सबसे पहले हम जो हमारे 30-55 जो लगे हुए हैं दोनों यहाँ पर, इनके वोल्टेज चेक कर लेते हैं कलेक्टर पे। ये जो बॉडी है इसकी कलेक्टर से कनेक्टेड है। तो देखिए 63 वोल्ट आ रहे हैं दोनों के कलेक्टर पे। इसका मतलब ज़्यादातर केस में इसका ट्रैक टूट जाता है और यहाँ पे जो वोल्टेज नहीं पहुँचते हैं तब भी नो ऑडियो रहता है। दूसरा वोल्टेज हम देख लेंगे, इसका इनपुट और आउटपुट देख लेते हैं। 78-18 का इसकी प्रॉब्लम होती है, तब भी ऐसा ही होता है। देखिए इस पर अभी वोल्टेज आ रहे हैं और आउटपुट में भी वोल्टेज आ रहे हैं। अभी जो वोल्टेज आपको लग रहा होगा, थोड़ा सा कुछ कम आ रहा है। ये जो है यहाँ पे थोड़ा 20-21 वोल्ट आने चाहिए, इस जगह रेगुलेट होने के बाद 18 आना चाहिए। तो ये सीरीज़ में होने की वजह से आ रहे हैं, तो ठीक है, नॉर्मल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये जो वोल्टेज जो है ये आ रहे हैं। उसके बाद हम वोल्टेज मेज़र करते हैं यहाँ से, जो जनरेट होके हमारा ये जो दो प्रीसेट है हमारा बायसिंग वोल्टेज सेट करने के लिए या ड्राइव वोल्ट के लिए, इस पे भी वोल्टेज मेज़र करते हैं, जैसे मैंने पिछले वीडियो में आहूजा में बताया हुआ है।
दोनों पिन पर भी यहाँ पे जो दिखती है सामने से वोल्टेज मेज़र करना होता है। तो देखिए ये दोनों वोल्टेज भी हमको मिल रहे हैं। और उसके बाद में जो यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है ये वाला, इस पर भी, इसके इनपुट और आउटपुट पर भी हमको, मतलब इसके बेस पर और एमीटर पर भी वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो देखिए इसके बेस पर भी आ रहे हैं और इसके एमीटर पर भी आ रहे हैं, तो सारे वोल्टेजेस इसमें आ रहे हैं। तो अब इसमें क्या फ़ॉल्ट है, अब ये देखने वाली बात है कि इसमें कुछ भी ऐसा दिख नहीं रहा है। तो उस केस में हम क्या करते हैं, जैसे हमने स्पीकर लगा रखा है और जो इसका इनपुट है वो देखिए, ये जो वायर है ये वाला, ये जो ब्राउन जो वायर है ये हमारा इसका इनपुट का वायर है। ठीक है, ये जो इनपुट का वायर है वो जुड़ा होता है इस कैपेसिटर से। ठीक है, और इनपुट सेक्शन में जो हमारा फर्स्ट ट्रांजिस्टर है वो ये होता है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इसको सबसे पहले ट्रैक्स कर लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक हमारा ट्रैक ओके है या नहीं है। एम्प को ऑफ कर देते हैं और ये हम देख लेते हैं। कंटिन्यूटी मोड पे कर लें इसको, मेजर मोड पे। अब देखिए ये जो हमारा कैपेसिटर है उसकी जो लाइन है वो ये है, यहाँ से यहाँ ट्रैक देख लेते हैं। देख लीजिए ट्रैक ओके है। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, इसको एक काम और कर लेते हैं। अभी जैसे स्पीकर इसमें कनेक्टेड है तो हम ये मान लेते हैं कि हो सकता है जैसे हमारा जो बीटी सेक्शन जो इस जगह पे लगा हुआ है हमारा इनपुट के लिए, तो यहाँ प्रॉब्लम होगी तो भी साउंड नहीं बनेगा, क्योंकि जो हमारा जो इनपुट बैक में दिया गया है वो डायरेक्ट इस कार्ड पे नहीं आता है, जो पहले इधर बीटी बोर्ड पर आता है। तो बीटी बोर्ड को हम अभी बाईपास करके काम करेंगे। ऑन कर लेते हैं, एम्प ऑन कर लिया है। तो जो ये हमारा कैपेसिटर लगा हुआ है, जैसा मैंने बताया था ये वाला, ये इनपुट कैपेसिटर है। इसके ऊपर सीधा हम ये जैसे ऐसे उंगली रख के, इस जगह पे ऐसे उंगली रखते हुए ऐसे ट्रिगर देना है। अगर सही होता है साउंड आपका, इधर प्रॉब्लम और ये कार्ड ओके होगा, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि हमारा यहाँ पे हमिंग का साउंड स्पीकर में मिलेगा। तो ये देखिए मैं इधर दे रहा हूँ, कोई तरह का साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, अब हम इसका जो दूसरा सिरा है उस पर भी चेक कर लेते हैं। इधर भी नहीं आ रहा है, इसका मतलब प्रॉब्लम इस बोर्ड में ही है। अगर बीटी सेक्शन में अगर प्रॉब्लम होती ना तो इस जगह पे देने के बाद में साउंड आ जाता। अभी कोई साउंड नहीं आया है, तो अब हम क्या करते हैं, इसको एम्प को बंद करके आगे चेक करते हैं। अब इसी में देखिए, अब आगे जो लाइन है हमारा जो फर्स्ट है वो ये ट्रांजिस्टर है। तो अभी हम इस ट्रांजिस्टर को एक बार लगे हुए में चेक कर लेते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं बता रहा है। इसकी जो फर्स्ट पिन है ये इधर से, ये हमारी बेस है और ये एनपीएन ट्रांजिस्टर होता है, इसलिए हम रेड प्रोब रखेंगे इसको इस पर और हम चेक करेंगे इसको। ये देख लीजिए 1 2 3, मैं थोड़ा जूम करके बता देता हूँ आपको। ये देखिए, ये 1 2 और 3, ये तीनों पिन है। ठीक है, इनके ऊपर मैं चेक करने वाला हूँ। ये अभी हमने चेक किया है बेस टू कलेक्टर, और अब हम चेक करेंगे बेस टू एमीटर। ये देखिए भाइयों, ये फॉल्ट मिल गया है, इस जगह पे शॉर्टिंग आ रही है। अब ये शॉर्टिंग ट्रांजिस्टर निकालने के बाद ही क्लियर होगी कि
शॉर्टिंग ट्रांजिस्टर की है या कोई सर्किट में और कोई कंपोनेंट्स ऐसा इसमें पैरेलल में लगा हुआ है या कुछ है, तो एक बार ट्रांजिस्टर को आउट कर लेते हैं और चेक करते हैं प्रॉब्लम ट्रांजिस्टर की है या नहीं है। तो आइए ट्रांजिस्टर को बाहर कर लेते हैं। देखिए ट्रांजिस्टर निकाल लिया गया है, इसका नंबर है C1815। तो इसको हमने बेस टू एमीटर चेक किया था जो कि शॉर्ट था। ये देखिए, ये देखिए बीप आ रही है ना, तो ये 100% ख़राब हो गया है। इसकी जगह अभी हमने नया 1815 निकाल लिया है, C1815। ये अब हम रिप्लेस कर लेते हैं और रिप्लेस करने के बाद में हम चेक करेंगे। थोड़ा नीचे आना, ठीक है। देखिए ट्रांजिस्टर लगा दिया है। इसकी लीड काटने के पहले एक बार हम इसको चेक कर लेते हैं। आइए ऑन करते हैं। एक्टिव हो गया है। कुछ बराबर लगा हुआ है। उसके बाद भी साउंड नहीं बना है, मतलब इसमें कुछ और फॉल्ट भी रह गया है। तो आइए देखते हैं और क्या फॉल्ट है। देखिए वापस से इसमें एक बार कुछ देखना पड़ रहा है हमको। तो आप देखिए, जैसे ये जो ट्रांजिस्टर था और उसके बाद में सेकंड ट्रांजिस्टर ये है इनपुट का। तो इस ट्रांजिस्टर को भी चेक करते हैं। देखिए ये ट्रांजिस्टर भी शॉर्ट है। साथियों ऐसा बहुत कम होता है, कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं वो रेयर होती हैं। मैंने बहुत कम ऐसा देखा है कि दोनों ट्रांजिस्टर इस तरीके से इस सेक्शन के शॉर्ट हुए हों। आपको देखो मैं जूम करके बताता हूँ। ये जो ट्रांजिस्टर है ये अभी तक कंपनी का जो लगा हुआ है वही है। इसकी आप सोल्डरिंग देखेंगे, ये वाला जो है, ये जो ट्रांजिस्टर है ये अभी तक बदला नहीं है किसी ने भी। ये वाला जो ट्रांजिस्टर है, 3 पिन देख पा रहे हैं आप, ये देखिए। ये जो कंपनी से जो सोल्डरिंग होती है वो मुझे लग रहा है देखकर, और 99% मुझे मैं श्योर हूँ कि ये कहीं पर भी अभी तक रिप्लेस नहीं हुआ है। और ये भी नहीं हुआ था, और ये भी शॉर्ट मिला है इसी तरीके से। और ये क्या कारण रहा होगा इसको जानने की कोशिश करेंगे बाद में, पर एक बार इसको निकाल लेते हैं और इसको चेक करते हैं। देखिए ये भी निकाल दिया, जो कि ये भी ख़राब निकला था। तो इस तरीके से हमने ये देखिए दोनों पुराने जो हैं ये दोनों हमारे ख़राब निकले। तो ये सेकंड वाला भी रिप्लेस कर दिया है।
ये देखिए नया सॉल्ट हो गया इस जगह पे, ये जो है। तो ठीक है, आइए इसको अब एक बार चला के देख लेते हैं। ऑन करा है मैंने, बिना कटे वीडियो बना रहा हूँ मैं आपके लिए, ज़्यादा एडिटिंग नहीं किया है। अभी भी कोई और साउंड नहीं आया है। दोस्तों पहली बार प्रॉब्लम देखी है मैंने इस तरह की, जिसमें इस तरह के दोनों ट्रांजिस्टर शॉर्ट मिले हैं और दोनों बदलने के बाद भी अभी तक साउंड नहीं बन पाया है। तो थोड़ा इसको बारीकी से देखने की ज़रूरत है। तो इसको एक बार मैं बंद कर लेता हूँ वापस से, फिर वापस से हम इस पर ही थोड़ा सा फोकस करेंगे, क्या चीज़ मिस कर रहे हैं हम। दो ट्रांजिस्टर बदल दिए हैं, ये मैं पहले ही बदल चुका हूँ, साउंड बिल्कुल भी नहीं है। तो चलो आइए देख लेते हैं आगे क्या है इसमें। साथियों नो साउंड का एक जो रीज़न है वो जो ये जो सेकंड प्रीसेट है, ये तो हमारा ड्राइव वोल्ट से रिलेटेड हो गया बाइसिंग का, और जो सेकंड प्रीसेट है ये ख़राब होता है तो भी नो साउंड आता है। देखिए मैं इसको भी एक बार मूव करते हैं हम, देखिए आप सुन पा रहे होंगे स्पीकर में, है ना, मिला रहे थे इस तरह का ये साउंड आ रहा है। क्योंकि नॉर्मली ये साउंड या तो कचरा होगा इसमें तो आएगा, या ओपन जैसी स्थिति में है। तो एक काम कर लेते हैं, इस प्रीसेट को भी बदल देते हैं, ठीक है, क्योंकि डाउटफुल है ये, इसको बदल देते हैं। देखिए नया प्रीसेट रिप्लेस कर लिया है, ये पुराना जो है 22K का प्रीसेट था, इसे रिप्लेस करा है। ये ओपन मिला मुझे, तो आइए अब देखिए मैंने इसको ऑन करता हूँ, ये ऑन करा हुआ है। Cheers, thank you. England have won yet another toss here in Pune and देखिए साउंड आ गया है और क्लियर भी है, सब प्रॉब्लम इसमें सॉल्व हो गई हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा और इसमें ज़रूर कुछ न कुछ जानने को आपको मिला होगा। तो एक बार रिपीट कर देता हूँ हमने इसमें क्या क्या काम किया था। प्रॉब्लम थी मेन, इसमें साउंड नहीं आ रहा था बिल्कुल। फर्स्ट प्रॉब्लम थी इसके अंदर बिल्कुल पावर ऑफ था, तो ये जो हमारा रेजिस्टेंस जो है 150 ओम का एक ख़राब था जो हमने रिप्लेस किया। उसके बाद सेकेंड हमने इसमें दो ट्रांजिस्टर रिप्लेस किए, ये वाला और ये इसके नीचे वाला, ये दोनों ट्रांजिस्टर रिप्लेस किए। उसके बाद भी साउंड नहीं आया, उसके बाद हमने प्रीसेट रिप्लेस किया, तो अभी साउंड आ गया है, एकदम ओके है। तो वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ओके, धन्यवाद।